हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल नर्सिंग फार्मा में आपका स्वागत है। आज की वीडियो में हम बात करेंगे ड्राई कफ यानी सूखी खांसी के बारे में। इसके क्या मुख्य कारण है तथा ड्राई कफ का क्या ट्रीटमेंट है और कौन सी कफ सिरप यूज़ करना चाहिए। तो चलिए दोस्तों, अब हम वीडियो को स्टार्ट करते। सबसे पहले बात करेंगे कफिंग या खांसी क्यों होती है। तो जो हमारी बॉडी का रिफ्लेक्स एक्शन है तथा हमारे म्यूकस को बाहर निकलने में हेल्प करता है, उसे कफ कहते हैं। अब बात करेंगे हम कफ के प्रकार की। तो सामान्य रूप से कफ दो प्रकार का होता है, ड्राई कफ तथा वेट कफ। ड्राई कफ का अर्थ सूखी खांसी, वेट कफ का अर्थ बलगम वाली खांसी। आज हम बात करेंगे ड्राई कफ के बारे में यानी सूखी खांसी के बारे में। तो सूखी खांसी में जो बलगम है वो बाहर नहीं निकलता है। इसमें कुछ कॉमन सिस्टम्स होते हैं, जैसे गले में खराश होना, गले में गुदगुदी होना, जिसकी वजह से सूखी खांसी आने लगती है। हम बात करेंगे इसके क्या कोजेस्ट हैं। तो इसमें पहला कोजेस्ट रहता है अपर रिस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन तथा डस्ट, स्मोक, पोल्यूशन, एलर्जिक कोल्ड एंड अस्थमा, फ्लू, बैक्टीरियल वायरल इन्फेक्शन। इन सभी स्थितियों में जो है सूखी खांसी होने लगती है। तो अब हम बात करेंगे इन सभी स्थितियों में कौन सी मेडिसिन यूज़ की जाती है। तो मुख्यतः ड्राई कफ में 3 प्रकार की मेडिसिन यूज़ की जाती है। 3 प्रकार की कॉमन मेडिसिन यूज़ की जाती है, जिसमें पहली मेडिसिन है फेनिराइन तथा दूसरी है क्लोरोफेनिरामाइन मेलेट तथा तीसरी है डेक्स्ट्रोमेथापेन हाइड्रोक्लोराइड। इसमें से जो क्लोरोफेनिरामाइन मेलेट है, इसका कार्य रहता है एलर्जी को कम करती है, एलर्जी को ठीक करती है, जैसे छींके आना, नाक से पानी बहना, आँखों से पानी बहना। ऐसी कंडीशन को ठीक करने के लिए क्लोरोफेनिरामाइन मेलेट का यूज़ किया जाता है। तब दूसरी मेडिसिन है फेनिराइन और तीसरी मेडिसिन है डेक्स्ट्रोमेथापेन हाइड्रोक्लोराइड। जो डेक्स्ट्रोमेथापेन है हाइड्रोक्लोराइड है, यह कफ को सेट्रीस ड्रग है। जो आपका कफ में कफ होता है उसको सही करने में का कार्य डेक्स्ट्रोमेथापेन करता है। अब बात करेंगे जो डेक्स्ट्रोमेथापेन के कुछ पॉपुलर ब्रांड है। इसका जो पहला ब्रांड है जेडेक्स नाम से मार्केट में अवेलेबल रहती है, जिसकी कंपोजिशन जो अपनों ने की वही रहती है। डेक्स्ट्रोमेथापेन तथा क्लोरोफेनिरामाइन मेलेट इसके अंदर रहता है। और दूसरी ब्रांड है टेस्क्यू डीएक्स, यह भी ड्राई कफ के लिए बेस्ट ऑफ सिरप है। तथा तीसरी ब्रांड है एल्कोप डीएक्स, इसकी भी कंपोजिशन वही रहती है। इसके अलावा अगली ब्रांड है आस्थाकाइन डीएक्स, जो अधिकतर यूज़ की जाती है। इनके अलावा और भी कुछ काफ़ी सारे अदर ब्रांड होते हैं, अगर आप यूज़ कर सकते हैं। अब आप अपने एरिया वाइज यूज़ कर सकते हैं। अब बात करते हैं इनके डोज के बारे में। तो जो इनका डोज रहता है वो एडल्ट में रहता है। अगर खांसी नॉर्मल है तो 5-5 ml सुबह शाम ली जाती है, तथा खांसी बहुत ज़्यादा है सूखी खांसी तो 5-5 ml तीनों टाइम दी जाती है डॉक्टर की सलाह अनुसार। ठीक है, अब बात करते हैं इनके साइड इफ़ेक्ट की। तो साइड इफ़ेक्ट में क्या होता है कि जो ड्राई माउथ, मुंह सूखा सूखा होने लगता है, सर दर्द होने लगता है, वोमिटिंग, नोज़िया, स्टमच पेन, ऐसे कुछ नॉर्मल संभावना इस स्थिति को देखा जा सकता है। ये साइड इफ़ेक्ट देखे जा सकते हैं। अगर ये साइड इफ़ेक्ट हो तो आप तुरंत अपने डॉक्टर की सलाह कर ले और उससे तुरंत ये बंद करने को कहे। ठीक है दोस्तों, तो आज का था अपना वीडियो ड्राई कफ के बारे में। ये आपको आई होप दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। हम मिलते हैं अगले फिर नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों, जय हिंद दोस्तों, जय भारत दोस्तों।